नमस्कार दोस्तों। सुबह उठने के बाद लगातार छींक आना ये एक कॉमन समस्या है जो बहुत सारे पेशेंट में पाई जाती है। उठते-उठते 15-20 छींक आना ये उनको सालों भर समस्या बनी रहती है। इसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं, जैसे कि डस्ट एलर्जी होना या फिर डेविएटेड नेज़ल सेप्टम का होना। इसके लिए एक ब्लड टेस्ट होता है, सीरम आईजीई लेवल, ये आप जाँच कर सकते हैं। या फिर एक्स-रे फेस ओएम भी करा सकते हैं, जिसमें आपको डेविएटेड नेज़ल सिम्पटम होगा तो पता चलता है। होम्योपैथी में इसकी एक बहुत अच्छी दवा है लेमना माइनर 30 पावर की। 2 बूंद सुबह शाम आधा कप पानी में मिलाकर 15 दिनों तक लगातार लीजिए। इससे आपकी समस्या में काफ़ी आराम मिलेगी। नमस्कार।